但你的路给你的爸爸的责任是老大妈妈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 والسبيل إلى وجنونه والسبب لزيادة إحسانه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نطفة دائرة الوجود صاحب لقاء الحمد والمقام المحمود مولانا ومورثك علينا جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد ہدایت عطا کرنی ہے اس لیے عصر ہی کے لفظ کو یہاں رکھا ہے
ماشاءاللہ تاکہ ہم اپنی نسبت سے زمانے کو دیکھیں, اس کا تقلب, اس کا انقلاب, اس کی شدتیں, اس کی تبدیلیاں سب لفظ اثر میں آ گئی. یہ ایک مورد ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر میں اسے سمیٹ کے کہوں کہ عصر عصمت, سبحان اللہ, یعنی اس میں مورٹی نے جتنی بھی تاریخ معصومین علیہ السلام کا زمانہ ہم تک پہنچایا, تفسیر قرآن میں اس تمام زمانے کو بھی والا عصر کہا گیا. مثلاً تشریح اس کی جس کی بڑا کی ہے کہ خود رسالہ جواب حضرت ختمی مرتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم معصومین ہیں, ان کا زمانہ ہے اس میں, اور پھر وہ سارا عصر عصمت کے جو پیغمبر کے بعد تمام آئمہ تحریم 12 آئمہ تحریم 12 اماموں کا جو زمانہ ہے, وہ یقیناً وہ زمانہ قسم کھلا ہے. اور پھر یہ زمانہ ختم کہاں ہوتا ہے, یعنی عصر عصمت جو ہے چاہے غیبت میں ہے حضرت, لیکن حضرت حجت کا جو زمانہ ہے ظہور کا زمانہ بالخصوص اسے بھی والعصر کے مفہوم میں لیا گیا. حضرت جب ظہور فرمائیں گے تو اس زمانے کی قسم اٹھائی گئی. تو یہ اس کے آداب, کچھ اور آداب کی ساتھ ساتھ عرض کر رہا ہوں. ایک اور والعصر کی تعبیر موجود ہے تفسیروں میں. میں چاہتا ہوں کہ کینوس جتنا وسیع ہوگا آپ والعصر کے مفہوم کو سمجھ لیں. یعنی ہر شخص کی جو اپنی عمر ہے, آپ کی اصل پونجی کیا ہے, آپ کا اصل ایسٹ کیا ہے, آپ کی دولت ٹھیک ہے لوگوں کے پاس ہو گئی کیسے, لوگوں کی جاگیریں زمینیں, لوگوں کے بینک بیلنسز, گھر, یہاں کے تعلقات, اکثریت, احباب, دوست, اقتدار کی قوت, کیا یہ اصل ایسٹ ہیں یا اصل ایسٹ انسان کا وہ ہے اس کی اپنی زندگی. اور بے شک ہر سارے آپ یہی کہے گا کہ جو انسان کی اپنی مہلت حیات ہے وہ اس کا سب سے قیمتی اثاثہ ہے. اور یہ مہلت حیات بھی اللہ نے والعصر میں یاد کروائی کہ شخص اپنی مہلت حیات کو دیکھ اور اپنے آغاز و انجام پہ نگاہ رکھ, تو نہ تھا پھر تو آیا اور پھر تو نہ ہوگا. تو عصر کو دیکھتے ہوئے, اس چیز کو پہچانتے ہوئے کہ تو اپنے اختیار سے نہیں آیا, دو دن کا اپنا زندگی کا اختیار دیکھ کر یہ بھول مت جانا کہ نہ تیرا آنا تیرے بس میں ہے نہ تیرا جانا تیرے بس میں. تو جس کا آنا جانا کسی اور کے بس میں ہے تو پھر عقل سلیم کیا کہتی ہے کہ پھر آنے جانے کے جو درمیان کا وقت ہے وہ بھی اسی کے بس میں دے دیا جائے, اس کا اختیار بھی اسے دیا جائے جیسے وہ چاہے, اس طرح سے اس زندگی کو بسر کیا. تو اپنی زندگی کے والعصر کا ایک محفوظ اشارہ رکھتی ہے کہ انسان اپنے اثاثہ حیات کو اہمیت سے دیکھے, اور اللہ نے ہر شخص کو اس کے اثاثہ حیات کی اہمیت یاد کروا کے والعصر کہہ کے قسم اٹھا دی. یعنی قسم اٹھا کے بتایا کہ اپنی اپنی زندگی دیکھ لو, اس زندگی کی قسم. اور پھر مفسرین یعنی مکتب آل محمد کے یہاں جو تفسیر ہے اس میں ایک تو عصر معصومین کو اول درجے پہ والعصر کی تعبیر کہا ہے. دوسرا, اگر ہم لیں کہ نماز عصر, اس نماز عصر کا کوئی وقت مقصود ہے تو پھر عصر کی نمازوں میں وہ
ترین نماز کون سی؟ یعنی عصر کی نماز جب سے ہے جب تک ہے ان تمام نمازوں میں عصر کی ایسی نماز کون سی ہے کہ وہ اتنی محترم ہے کہ لائق قسم ہو؟ اب یاد رکھیے دو عصر کی نمازیں ایسی ہیں کہ لائق قسم. ایک تو یوم غدیر کہ پیغمبر نے جب خطبہ ارشاد فرمایا تھا اور مولا کا ہاتھ دکھایا تھا وہ وقت نماز عصر کا وقت تھا. یعنی پیغمبر نے ظہر سے اجتماع شروع کیا تھا, ظہر کے بعد مجلس پڑھی اور پھر عصر کی نماز ادا کی مولایت کا اعلان کر کے. تو ایک تو تکمیل اسلام, 124,000 انبیاء کی نبوتوں کی تکمیل ہو رہی ہے یہاں, صرف ایک آخری رسول کی یہ تکمیل نبوت نہیں ہے, تمام عرصہ نبوت کی تکمیل, اتمام نعمت, تکمیل اسلام اس چیز پہ منحصر ہے اعلان ولایت علی سے. تو وہ عصر بہت اہم, اور پھر آخر میں وہ عصر کہ اگر اس عصر کو لوگ پہچان لیتے غدیر والی عصر کو, اور لوگ اس عصر کا ساتھ دیتے, اس وعدے کا ساتھ دیتے جو اس عصر میں کیا گیا تھا, تو یقیناً وہ عاشور کی عصر نہ. مگر اس عصر سے انحراف کی حتمی منزل کا نام ہے عصر عاشور, یہ انحراف کی منزل ہے. انحراف کرنے والوں نے عاشور کا دن قائم کیا, اور عاشور میں پھر اس عصر میں وہ نماز عصر پڑھی گئی کہ جس کا سجدہ تو سجدہ گزار نے خود شروع کیا, یعنی سجدے میں سر تو حسین نے خود رکھا, مگر سجدہ وہ ہوتا ہے, سجدے کی تعریف یہ ہے کہ پہلے سر رکھا جائے پھر اٹھایا جائے, یعنی دو سجدوں کے مابین فرق کیا ہے؟ جب کہتے ہیں آپ دو سجدے ہو رہے ہیں رکعت میں تو دو سجدے مسلسل کیوں نہیں ہو گئے, ایک کیوں نہیں کہہ رہا؟ اس لیے کہ ایک بار سر رکھا اور اٹھایا تو ایک سجدہ ہوا, پھر دوسری بار سر رکھا اور اٹھایا تو سجدہ مکمل نہیں ہوتا جب تک سر رکھنے کے بعد سر اٹھایا نہ جائے. تو یہ وہ عصر عاشور کی حسین کی کہ اس میں سجدہ کرنے والے نے سر رکھا تو صحیح لیکن اس نے خود نہیں اٹھایا, قاتل نے سر اٹھایا, گویا حسین کی طرف سے رکھا ہوا سر آج بھی سجدے میں ہے اور صبح قیامت تک حسین کی نماز جاری. تو عصر عاشور, عصر بدیر بھی اس میں, عصر عاشور کی درود پڑھ لیجیے محمد والے. جب کسی لفظ کی تفصیل کی جاتی ہے تو اس کے ایک ایک لفظ پہ غور, ایک ایک حرف پہ غور کرنا ہے. یعنی قرآن کا معیار کلام یہ ہے کہ اس کا کوئی لفظ اتفاقیہ نہیں آیا. اب دیکھیں عربی میں عصر کا مفہوم کیا ہے؟ وقت, زمان, اور یہ بھی دونوں لفظ, تینوں لفظ اردو میں بھی ہیں فارسی میں بھی, انہوں نے لیے کہاں سے؟ عربی میں, عربی سے لیے ہیں یہ لفظ. یعنی عصر بھی عربی میں بھی ہے, فارسی لغت میں بھی ملے, اور اصلی تقاضے جب ہم کہتے ہیں تو گویا مستعمل ہے اردو میں بھی. اب زیر استعمال ہے یہ لفظ, ناشنا لفظوں میں نہیں, اردو اس کو اپنے لفظوں کے اظہار میں لے چکی, لشکری زبان. تو عصر بھی ہے, وقت بھی ہے, زمان بھی, تینوں لفظ ہیں عربی کے, فارسی میں بھی لیے, اردو میں بھی لیے. عربی میں ایک تو یہ تین لفظ ہو گیا, آپ انگلش میں کیا ٹائم کہیں گے اسے؟ لیکن عربی میں اگر آپ غور کریں تو عربی میں ابھی اور بھی کئی لفظ ایسے ہیں
कि जो वक्त का मफहूम रखते हैं, अजल ये भी अरबी में वक्त को कहा जाता है, अमद ऐन के साथ ये भी मफहूम रखता है ये लफ्ज वक्त का, और आसुर ऐन स्वाद रा ये भी अरबी। अब ये बात समझिए, जैसे हम बोल रहे होते हैं तो हम बात होता एक मानी के कई लफ्ज जानते हैं, वो कभी मूड आया या रदीफ काफी में जरूरत पड़ी तो असर में आया, कभी बात करते करते वो लफ्ज उजल हो गया तो जमान कह दिया जमाना कह दिया। कुरान और अल्लाह की गुफ्तगू ऐसी नहीं, माशाल्लाह जो लफ्ज जहां है वो इतना नपा तुला है कि उसके बदले में उसका हम मानी दूसरा लफ्ज नहीं रखा जा सकता था, उसका हम मानी इतना इख्तसास है, इतनी डिस्टिंक्शन के साथ, इतनी स्पेशलिटी के साथ अल्लाह लफ्ज को मुंतखब फरमाता है। और क्यों कि जो लफ्ज वो जहां रखता है उस लफ्ज के अलावा वो मकसद जो अल्लाह उस कलाम में बयान करना चाहता है उस एक लफ्ज के सिवा दूसरे हम मुआनी लफ्ज वहां वो मतलब नहीं दे सकते। तो पता चला अल्लाह जब कोई लफ्ज रखे आयत में तो वो लफ्ज भी एक वसीला होता है आयत की तफसीर करने का। सुभान अल्लाह, यानी जो शख्स वारिद हो जाए और समझ ले कि ये लफ्ज क्यों आया, मगर जाहिर है ये तय है कि हम राय से तफसीर नहीं करेंगे, लुगत काफी नहीं है तर्जमा करने को, तफसीर समझते हैं। जब तक कि वो हस्तियां ना बताएं कि अल्लाह ने ये लफ्ज क्यों रखा और इस लफ्ज के अंदर कौन कौन सी हिकमतें हैं, जरूर पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले। कलाम पर गुफ्तगू कोई ऐसा न करे कि जहां से किताब आई है वहीं से बताने वाला है, उसकी तरफ से मुस्तफा बन के आया हो, उसने मुंतखब किया हो, वही जान सकता है कि अल्लाह का यहां पे मंशा क्या है। इस तरफ से अरबी बड़ी बसीत है, बड़ी सरफेस और डेरिटी अरबी जुबान में इतनी किसी जुबान में नहीं, यानी यहां तक है कि जैसे भी मैंने मिसाल पेश की के वक्त के लिए कई लफ्ज हैं अरबी में असर के लिए, मगर यहां लफ्ज असर रखा, यहां लफ्ज अजल नहीं आ सकता था, यहां लफ्ज जमान नहीं रखा। तो हिकमतें हैं कि यहां असर ही वो मफहूम देगा जो यहां अल्लाह इंसानों तक पहुंचाना चाहता है। ये बात अरबी की जरफेजी की बात, बस एक जुमला इस पर कि ये अजीब वाकई सरफेस सरीन जुबान है कि अगर एक लफ्ज के यानी एक मुआनी को बताने के लिए लफ्ज कई हैं, बात क्या मेरी अब तक पहुंच रही, मुआनी बजाहिर यानी टाइम, उसके लिए असर भी है जमान भी है वक्त भी है, वक्त भी अरबी का लफ्ज वक्त मालूम, तो मगर ये अल्लाह जानता है कि इन लफ्जों की जो नफासत है, कौन सा लफ्ज ऐसा है तो इस पैगाम को जो सूरह वल-असर में अभी हम बात कर रहे हैं तो यहां कौन सा लफ्ज आना चाहिए, किसी और लफ्ज को नहीं रखता। हालांकि हम मुआनी लफ्ज बहुत से थे, एक तरफ ये बात है कि एक मुआनी एक है हमारे नजदीक, यानी हमारी फिक्र के मुताबिक टाइम के ऊपर अरबी के लफ्ज कई मिल जाएंगे, लेकिन अल्लाह ने चुना एक लफ्ज, तो जैसे एक मुआनी के लफ्ज कई हैं उसी तरह अरबी में एक और नफासत और जरखेजी है कि एक मुआनी के कई लफ्ज भी देता है और एक लफ्ज के भी कई मुआनी देता है। ये जुबान जो है उसकी बात कर रही है, देती है मुआनी और अल्लाह दे रहा है, क्योंकि लफ्जों को मानी किसने पहना है, अल्लाह। और ये तो ऐसी जुबान है, थोड़ी सी ये एकेडमिक 5-10 मिनट की गुफ्तगू सुने ताकि आप वल असर की ये तशरीह जो मैं कोशिश कर रहा हूं आपकी खिदमत में पेश हो जाए
तो ये सारे मुकात आमूमी तौर पे पेश नहीं किए जाएंगे, लेकिन इन मजालिस में अगर आप एहसान फरमा रहे हैं और समाज इनायत फरमा रहे हैं तो वाला सबको पूरी तरह समझ के उठेंगे इंशाअल्लाह। एक तो ये, अब देखें अरबी की नफासत का और जरबेजी का भी जिक्र हो रहा था जुबान की, उसमें ये देखें कि यहां तक है कि ये तो लफ्ज है और हम लफ्ज के मानी की बात कर रहे हैं, लेकिन अरबी ऐसी जुबान है कि हर्फ के भी मानी, यानी आप यहां ए लिखें कोई खास मानी नहीं है जब तक ए के साथ एप्पल और बी के साथ बॉय या बी के साथ बैट कुछ कहा ना जाए, मुआनी सामने नहीं आए। लेकिन अरबी ऐसी कि हर हर्फ के भी कुछ खफी मुआनी। अब मैंने जैसे असल के लफ्ज में बात कर रहा हूं, हर लफ्ज का एक असर है, असर अलिफ से और रे असर असरा, और असल जो है वो और लफ्ज है, असर और लफ्ज है, असल जमाना है, असरात इफेक्ट्स। तो थोड़ी एकेडमिक गुफ्तगु है तो मैं समझता हूं, अगर आप चाहते हैं कि मैं इससे करारा करूं तो मैं आगे बढ़ जाता हूं, लेकिन अगर आपको ये अच्छी लग रही है तो मैं इससे थोड़ी सी गुफ्तगु कर रहा हूं। असल में कौन कौन से हर्फ में मैंने रियर्स किया कि सिर्फ लफ्ज के मुआनी नहीं होते, हर्फ के भी मुआनी और वो खफी मुआनी होते, हर लफ्ज का एक असर होता है एक मुआनी होता है। अब एन असल में एन स्वाद और राम, एन में शिद्दत है असरात में, एन का लफ्ज जान भी अरबी में होगा उस लफ्ज के असरात में शिद्दत मौजूद हो, यानी यहां तक हिकमत से अल्फाज बनाए जाते हैं। अब मानवियत में मानवियत आले मोहम्मद ने बताई, मख्फी मुआनी और कोई नहीं बता सकता, अहले जुबान ने असरार को बताए, लेकिन किस हर्फ का मख्फी मफहूम क्या है ये सिर्फ वही बता सकते हैं कि उस बारगाह से आए जहां से लफ्ज खल्क हुए हैं, जहां से हर्फ खल्क हुए हैं। तो उन्होंने यहां भी रहनुमाई फरमाई, अब तौहीद में आपको ये तफसील आती है, उन्होंने इमाम सालेह अलैहिस्सलाम की हदीस इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की हदीस आपको मिलेगी किताब तौहीद में। तो वहां ऐन के लिए मुआनी क्या है, ऐन के मुआनी है या इल्म या उलूहियत या बुलंदी, सुभान अल्लाह, यानी ऐन के अल्फाज में फितरती एक बुलंदी पाई जाए, ये यानी इसके खफी मुआनी आम बंदे नहीं समझ सकते। हाँ जो मैं असरार बता रहा हूं वह लुगत ने बताया, लेकिन मुआनी मासूम ने बताया। तो हम अगर असरार पे भी बात करें और फिर मैं मुआनी की एक मिसाल दूंगा आपके ईमान को ताजगी पेश करने के लिए कि फिर किस किस तरह से इंप्लीमेंटेशन होती है मुआनी की। एन में शिद्दत है असरा, शिद्दत तेजी कुवत, स्वाद में अब जो लोग अरबी जुबान के हिज्जों से दूर हैं और इतने बह गए हैं इस मुल्क की आबोहवा में कि वो कुरान भी इंग्लिश में लेके पढ़ते, वो बेचारे कब समझ सकेंगे उन हिकमतों को और वो राज और खजाने कैसे मिलेंगे उन्हें जो इन अल्फाज और इन हुरूफ में अल्लाह ने छुपा रखे। आप ऐन को और इंग्लिश में ट्रांसलेट करें, अलिफ को करें, उसके पास वो ए ही है और ए के पीछे कोई थ्योरी नहीं है कि ये क्या है, कैसे बना, कहां से आया। मैं तौहीन नहीं कर रहा जुबान की, किसी जुबान की ये हिम्मत नहीं है कि अरबी की जरफेजी का मुकाबला, ऐसे नहीं अल्लाह ने चुनी ये जुबान आखिरी किताब के लिए, पैगंबर की भी निस्बत है और
زبان کے اندر بھی وہ حکمتیں ہیں کہ پروردگار کو پسند آئے. تو آپ دیکھیں اب یہ اثر کیا ہے شدت کا عین میں. سواد میں تقلب ہے, یعنی تقلب کا لفظ ہے انقلاب سے. سواد کے لفظ میں فشار ہے, دباؤ ہے. اور کل میرے دوست پوچھ رہے تھے کہ عربی میں یہ فشار جو ہے اس کا بدل کیا ہوگا انگلش میں, تو سمجھانے کے لیے بہت اچھا ہے یہ نقطہ میرے ذہن میں انہوں نے ڈالا. وہ فشار پریشر کو نہیں کہیں, سکویزنگ, دونوں طرف کا پریشر, یہ سکویز کا. اس لیے میں کل مثال عرض کی تھی کہ اصل کا لفظ اسویر سے نکلا ہے. اسویر عربی میں جوس کو کہتے ہیں. جب فشار پڑتا ہے سمر پہ تو جوس نکل آتا ہے. تو یہ وہی چیز ہے. اب وہ فشار جو ہے لفظ فشار سے آپ واقف ہو گئے, تو قبر میں بھی فشار قبر معروف ہے. ایک دفعہ زمین کی قبر کی دونوں دیواریں امر الہی سے قریب آ گئے, انسان کا جوس نکل آتا ہے. جسے فشار قبر سے ہمیشہ استغفار مانگتے ہوئے انسان کو موت کی طرف بڑھنا. بہت سے گناہ ایسے ہیں کہ جن میں فشار قبر بتایا ہے, اور اس وقت میں وہ تفصیلات نہیں عرض کرنا چاہتا. مثالیں بھی پیغمبر کے زمانے میں ایک شہید ہے, پیغمبر نے ہاتھوں سے دفن کیا اور پیغمبر کا چہرہ رنگین ہو گیا تدفین کے بعد, جنگ خندق کے شہید. تو پوچھا گیا کہ حضرت آپ نے خود دفن کیا ہے, شہید بھی ہیں, مراتب تو بہت پانی ہیں, تو یہ فشار سزا نبر میں سے فشار ہو رہا ہے. تو پوچھا کہ کیوں, تو فرمایا یہ ماں سے اور گھر والوں سے بیوی سے تلخ گوئی میں بات ہے, یعنی اس کی عادت تھی. آدمی بہت اچھا ہے لیکن لہجہ کبھی شیرینی نہیں رکھتا تھا, کڑوی زبان میں بات کرتا تھا, جس سے ہمیشہ دل ٹوٹتے تھے. یعنی بات سن کے مطلب مقابل کو کچھ نہ کچھ تکلیف ہو. سرکار نے فرمایا چونکہ اس کے عمل میں وہ تھا اور اس کا تعلق حقوق الناس سے ہے, حقوق العباد سے ہے, اس لیے شہادت کے رتبے بجا مگر یہ اپنے حصے کی وہ سزا بھگت رہا. یہ بہت یعنی ایک ہماری میسج ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو معمولی نہ سمجھیں. ہمارا عمومی گفتگو کا جو رویہ ہے وہ تلخ نہیں ہونا چاہیے, وہ ٹیزنگ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ صرف مرد کے لیے نہیں, خاتون کے لیے بھی. وہ ٹیز کرے گی تو جواب میں ٹیزنگ ہی بھی دے گی, تو دونوں کو فشار ہوگا. سوال لیکن اللہ کا عدل جو ہے وہ سب پہ برابر نازل ہو رہا ہے, اس کا بھی حساب کتاب ہو رہا ہے, آپ کا بھی ہو رہا ہے. صلوات پر محمد اللہ نہیں ہے, اس میں قیام نہیں ہے, سٹیبلٹی نہیں ہے, انقلاب ہے, تبدیلی.
استراب ہے, دباؤ ہے, تو اللہ نے یہ قسم اٹھائی. اب مثال جو آپ کو اتنا مشکل مضمون تھوڑا سا عربی زبان سے دلچسپی آپ کی بڑھانے کے لیے کہ آپ خود بھی اور بچوں کو بھی قرآن کوشش کریں عربی میں پڑھیں, تاکہ جو ان حروف کے اندر چھپے ہوئے اثرات ہیں وہ بھی آپ تک منتقل ہوں اور آپ کی روحوں پہ اثرات کریں. جب وہی لفظ لکھا اور پڑھا جائے گا اسی طرح اسی تجوید سے سین کو سین کہا جائے گا, فات کو فات کہا جائے گا, فا کو فا کہا جائے گا. صرف فیصلے کے ایک جیسا سلوک نہیں ہے, بہت اہمیت ہے. اللہ نے جس زبان میں جیسے کلام کیا ہے انسان پہ واجب ہے سارے علوم چھوڑ کے سب سے پہلے اللہ کے کلام کو اسی کی زبان میں سمجھے اور اس کی برکات کو جذب کرے. ہاں ٹرانسلیشن کے لیے آپ کسی بھی زبان میں اس کا ترجمہ معلوم کرے کہ اللہ نے کہا کیا ہے, لیکن الفاظ نہ تبدیل کرے, حروف مت تبدیل کرے, استفادہ کرے قرآن حکیم کے الفاظ سے, اس کے حروف سے. تو اب ہر حرف کے معنی حضرت امام صادق علیہ السلام نام کے حروف کا تعارف کروا دیا.
इसके माफी मांगी ना तो फिर मौला ने फरमाया कि हां फिर सुनो अल्लाह ने अपने इसम में अलिफ रखी उससे मुराद है अल्लाह की वो सारी आला वो नेमतें मगर वो नेमतें नहीं जो तुम अंगूरों से वो फलों में वो की शक्ल में इन्हें नेमत समझते हो और आयतों में ये लिखते हो कि खाने पीने की नेमतों का जिक्र अल्लाह ने सूरा में जरूर जिक्र किया मगर ये नेमतें किसके तवस्सुल के फैज से खल्क की मुआनी वहां जाएंगे वहां लौटेंगे इन नेमतों के तो फरमाया कि आला अलिफ आला फरमाया कि जो अल्लाह की अलिफ है वो अल्लाह की उन नेमतों से मंसूब है जो हमारी विलायत से मुताल्लिक है जितनी कायनात है ये विलायत आले मोहम्मद के फैज से अल्लाह ने खल्क की अल्लाह ने रुख चाहा कि मैं इस फैज को इतना फैलाऊं कि इसी से नेमतें खल्क होती चले भाई ये तो अली से आज की एक मजलिस में सब कुछ बयान नहीं हो सकता कि वो पसीने के कतरे हैं या नूर का एक जर्रा है किसी से आज बन रहा है किसी से फरिश्ते तकलीफ हो रहे हैं किसी से जन्नत और हूरे और गुलमान तकलीफ हुए ये अली से मौजूद हैं और मुसलसल के अनवार कमसा में से किसके नूर से क्या बना अंतरे बात अब ये यहां ड्रॉप के इसलिए नहीं सुनिए मैंने इसलिए रेफरेंस दे दिया कि बाकी अगर ये जन्नत अब जन्नत के अंदर यहां से तो ज्यादा फल होंगे यहां से तो ज्यादा फैसिलिटीज भी होंगी यहां से तो ज्यादा आराम भी होगा कई गुना ज्यादा होगा तो अगर जन्नत के सारे फल किसी के नूर के एक टुकड़े एक नूर की एक किरण से एक शुआ से बन सकते पूरी जन्नत उनके एक जर्रा नूर से खल्क होती है तो ये फिर दुनिया की नेमतों की क्या हैसियत है क्या ये उनके नूर के फैज से नहीं बनी फिर कल मुझे मैंने इसी तशरीह कर दी पर कोई सूरह रहमान पढ़ने वाला कहने उसमें तो अनाब का भी जिक्र है उसमें तो हूरों का भी जिक्र है उसमें तो सोने चांदी का भी जिक्र है तो आप तो कह रहे थे कि नहीं वो विलायत आले मोहम्मद तो ये सारी चीजें जो नेमतें खल्क हुई इनके फैज किसका है विलायत फरमाया कि अल्लाह के अलफ में वो सारी नेमतें जो हम आ रहे मोहम्मद की विलायत से ताल्लुक रखती हैं अल्लाह के दाम में फरमाया अल्लाह की दाम से मुराद ये है कि अल्लाह ने वो विलायत जो हमारी विलायत है उसे मखलूक पे लाजम करार दे दिया कि मखलूक हमारी मारिफत है विलायत को लाजम समझ के इकरार करे मारिफत हासिल लाम से मुराद और लाम में एक लाम हाजिर है गायब है शब्द है ना अल्लाह एक छुपी हुई लाम है तो उससे मुराद यही है दोनों मुरादे हैं चाहे ये विलायत सामने हो तब भी इसकी मारिफत हासिल करो चाहे ये विलायत हिजाब में हो और दूसरा मफहूम ये है कि दुनिया में भी यही विलायत तुम्हें बचाएगी आखिरत में भी यही विलायत तुम्हें बचाएगी जो हमारी विलायत को तक तुम सब के लिए हलाकत है अब हम बहुत अलिये नहीं करते हैं आज के बाद अल्लाह का की अपील इसलिए कि जो आप पहचान रहे हैं आप अल्लाह कहने में क्या क्या है अल्लाह कहने ही में तो आले मोहम्मद की विलायत का इकरार है अल्लाह कहने ही में तो आले मोहम्मद का हकीकी सुरूरे मारिफत है विलायत का तमस्सुक मिले अल्लाह की लाम से और यहां तक तो तवल्ला है और अल्लाह ने अपनी हे में तवल्ला भी रख दिया
छेड़े जाते हैं तो मजमे की एक हम आहंगी और मुसलसल बजाने से मुझे एक मजलिस में सूरह वाला असर का निचोड़ नहीं पेश करना, मैं इसे फैला इसके राम के आप हर नफ्स को अच्छी तरह से हर पहलू पे गौर करते हुए आगे बढ़े। और पहली मजलिस में मैंने पूरी सूरत का खुलासा अर्ज कर दिया, तो मबारिस में ये सारी बहसें आती कि हुरूफ क्या है, हुरूफ के मानी क्या है, और फिर ऐसे हुरूफ सुना जिस हर्फ में फिशार का मफहूम था, जिस हर्फ में शिद्दत का मफहूम था, वो सिर्फ असल में थे, वो अजल में नहीं थे, वो अमद में नहीं थे, वो वक्त में नहीं थे। तो अल्लाह इंसान को याद करवाना चाहता है कि मैं जब कसम उठा रहा हूं तो फिशार वक्त को याद रखना, कुव्वत वक्त को याद रखना, और इस तरह की कैफियत को याद रखना, याद रखना कि मैं इसलिए लायक कसम बना रहा हूं कि तुम्हारी जिंदगी का जो जमाना है वो इन तीनों हालतों से गुजरे। ये मकसद है उस लफ्ज के इंतखाब का कि उसकी छुपी हुई हिकमतों पे इंसान गौर करे। मैंने अर्ज किया था कि पूरी जिंदगी का खुलासा सूरह वाला सुबह है, हर जमाने में जिंदगी कैसे गुजारी जाए, जाइए सूरह वाला सुबह से इस्तफादा कीजिए, मिल जाएगा, घाटे वाले भी मिल जाएंगे और फायदे वाले भी मिल जाएंगे। और देखिए एक अजीब कैफियत है, मैंने अर्ज किया कि एक मफहूम है हमारी अपनी जिंदगी, असल में हर शख्स की जिंदगी का जमाना वो भी असल में है। दरूद पढ़ लीजिए, उसने गोया पंजतन बाग का नाम साफ ले लिया, जो इस मफहूम से फैजयाब होके लबरेज होके अल्लाह कहेगा गोया उसने इसी में या अली कह दिया, इसी में या रसूल अल्लाह कह दिया, इसी में या हुसैन कह दिया। मगर इसका मतलब ये नहीं कि किसी और के सियासी नारे पे चलते हुए बाकी नाम लेना छोड़ दें, वो अल्लाह जिस मफहूम में कहते हैं उन्होंने अल्लाह के मफहूम का पता ना अल्लाह के असरार का पता, तो जो बगैर मारिफत के अल्लाह अल्लाह भी करे तो अल्लाह से भी कुछ नहीं मिलता, और जो इस मारिफत से अल्लाह अल्लाह करे उसका एक बार अल्लाह कहना उसके हजारों गुनाहों की माफी बन जाता है। ये इसमें कोई शक नहीं, ये कोई जाकिरी नहीं, ये हकीकत। अच्छा, आप जो असल का जिंदगी पे फैला हुआ मफहूम है हर इंसान की जिंदगी, वो भी असल है। मबारक में भी मैंने अर्ज किया, देखिए असल का एक अजीब असर है, इंसान की जिंदगी का जमाना असल, और सिर्फ वो नमाज जिसका नाम असल है उसको भी नस्बत है बाला असल से। और दो खास नमाजें तो मैंने जरा में अर्ज कर दी, गदीर वाली असल की नमाज और आशुर वाली, लेकिन हर नमाज असल को अहमियत हासिल हो गई, असल की इन दो नमाजों से निस्बत के तो कहें। अब जो असल की नमाज है, जब असल ढलती है, मैं बहुत अहम बात कहने जा रहा हूं, थोड़ा सा जो गरानी है मिजाजों में समाज में उसे दूर करके अगर आप बैठे और मेरा साथ दें तो मैं आपके मिजाज के कुछ जुमड़े कहता हूं, मुझे थोड़ा सा आपकी तरफ से सपोर्ट चाहिए। और यह कि आपकी बेदारी, आपकी समाज का हुस्न, जब दिन ढलने लगता है, असर के बाद क्या होता है, दिन ढलता है, गुरु होता है, तो गुरु का वक्त फितरतन एक डिप्रेशन का वक्त होता है। अच्छा, बाशऊर इंसान की डिप्रेशन क्या होता है, एक महीने में कोई मरीज और डिप्रेशन तो उसकी बात नहीं होगी, वो तो डॉक्टर साहब बैठे हैं, कौन सी गोली देनी चाहिए, पूरा दिन चढ़ा और फिर खत्म हो गया तो सारे शऊर को इदराक हो रहा है कि
उसने जिंदगी का एक और दिन खो दिया। भाई जो उसके तसव्वुर में था कि आज अगर वो दुनियादार है तो आज मुझे इतना पैसा कमाना था, अगर उतना नहीं कमाया गया तो उसकी डिप्रेशन है कि दिन तो चला गया और मेरा हदफ अधूरा रह गया। जो रूहानियत का शख्स है, जो इबादत का शायक है, उसे ये एहसास हो जाएगा कि जिस अंदाज में आज मुझे करनी चाहिए थी अल्लाह की इबादत और जितना मुझे हरफ दुआ को बुलंद करना चाहिए था उतना मैं अपनी दुआओं को बुलंद नहीं कर सका, मैं अपने रुजू को अल्लाह की बात में उतना पेश नहीं कर सका, मगर नुकसान यह खसारा हो रहा है कि वो दिन जो मिला था इस काम के लिए जिंदगी के दिनों में चुने हुए गिने हुए दिनों में से एक दिन और खत्म हो गया। तो ये डिप्रेशन, तो हर शख्स को डिप्रेशन है जाते हुए दिन की। असल के बाद कसम जो खाई आ सकी तो डिप्रेशन खसारा है ना, खसारे का एहसास है ना। तो जब असल घटेगी तो खसारे का एहसास हर शख्स को होगा कि कुछ ना कुछ खसारा रह गया। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया इसलिए कि मोमिन वो नहीं जिसका आज का दिन कल के दिन जैसा हो, मोमिन वो है कि जिसका आज का दिन कल के दिन से बुलंद हो। इसी बात उसका आज का दिन अगर कल से बेहतर है तो उसका खसारा कम हुआ। और क्या कहने, ऐसे हमारे बाबा हम सब लोगों में ऐसी ये बिल्लत है कि दिन तो दिन मॉडर्न है तो यहां तक पैमाना बताया कि दिन का दिन से फर्क होना चाहिए, यहां साल के बाद भी मुहर्रम पे आके कुछ लोग मुहर्रम के शिया और कुछ सिर्फ मुहर्रम के वीकेंड के शिया और कुछ वैसे ही सातवीं मुहर्रम तक वही लोग सातवीं से शिया और कई तो माशाल्लाह ऐसे क्या जूर के दिन के शिया। तो खसारा क्या इजाफा हो रहा है या खसारा कम हो रहा है? क्या हुसैन शनासी में इजाफा हो रहा है? इंसान अपना अपना जायजा ले कि मैं अपने काम छोड़ के कितना हुसैन के लिए अपने आप को वक्फ कर रहा हूं, मैं अपने लालच छोड़ के इस जाती हुई जिंदगी में कितना वक्त अल्लाह के लिए निकाल रहा हूं, कितना वक्त हुसैनियत को देना चाहता हूं, कितना वक्त इबादत को देना चाहता हूं। तो ये है ना हमारा अपना अपनी कैलकुलेशन ऑडिट तो ये होना चाहिए, अपना अपना ऑडिट होना चाहिए कि मैं पिछले साल की निस्बत इस साल खसारे में हूं या पहले से कदरे बेहतर हूं। तो ये कैफियतें हैं अल्लाह ने बात कारोबारी की है इंसान खसारे में। तो कारोबारी जमाने को सिर्फ इस कारोबार के फायदों में निगाहें रखनी चाहिए, ये रखना चाहिए निगाह में कि जहां जाना है वहां दौलतमंद बन के जा रहा हूं या कंगाल होके जा रहा हूं, जहां हमेशा रहना जहां इस दौलत में नहीं जाना, जहां इस औलाद में नहीं जाना, जहां इस कसरत में नहीं जाना, जहां इस जागीर में नहीं जाना, मैंने अकेले जाना है। साथ जाएंगे तो आमाल जाएंगे, ये आमाल बताएंगे कि खसारे में हो या नहीं हो। ये जो मौका आज दे रहे हैं ना जिसको हम बहुत सेंसिटिविटी चेक करते हैं, खाने में बैठे इतने सेंसिटिव नहीं, खाने को 15 मिनट में खत्म हो जाना चाहिए, आराम से भी घंटे में खा ले कोई नहीं कहेगा कि बहुत वक्त बर्बाद किया। हाँ मजलिस में जरूर एहसास रहता है, हुसैन को कहीं ज्यादा वक्त ना पेश हो। मैं ये नहीं चाह रहा, इसलिए नहीं कह रहा कि मैं मजलिस पढ़ाऊ, ये नफ्स की हालतें हैं, सुनते ही कोई नहीं, सूरह वाला सब पढ़ते हैं यही बात नहीं सुनते, सूरह वाला सब पढ़ने के बाद ये बातें मैं याद से करवा रहा हूं। ये सोचा कीजिए कि आप क्या सुलूक करते हैं नमाज के साथ, अच्छा 10 मिनट वाली नमाज कोई पढ़ ले आप तो बहुत वक्त लगाते हैं, किसी 3 मिनट में बढ़िया ये हुई ना नमाज सलावत पढ़ ली। फायदे और खसारे को उसे नहीं पता, वो चाहता है कि वक्त अपने मशागिल में नफ्स वाले मशागिल में से काट के दे रहा हूं नमाज को तो नफ्स का खसारा हो, जबकि शुक्र करें कि आज अगर 10 मिनट ज्यादा नमाज पढ़ी है और रुजू से पढ़ी है और उसके बाद बाकी बात अदा की है, दुआएं जो मासूमीन ने कहा कि नमाजों के बाद पढ़ो तस्वीयात को मैंने अदा की है, तो गोया
होने के वक्त दिया है। तो बिजनेस को यू होना चाहिए ना, वक्त का, वक्त की कैलकुलेशन। तो अब बस जब मैं बात बस ये कह के रब्ते मसाइब हासिल करूं कि और कल की मजलिस में इंशाल्लाह इससे आगे बढ़ाएंगे इस बात को कि वक्त धना असराई खसारे का एहसास हो, एक दिन गया हाथ। मगर अल्लाह ने कहा वल असर, असर की कसम, अब नमाज असर की असर को ले ली थी इस कसम में, असर की कसम इंसान खसारे, जैसे ही असर डरी उसे अपना खसारा नजर आ गया, आज का दिन हाथ से निकल गया, वो मकासिद टारगेट्स जो थे वो हासिल नहीं हुए। लेकिन यहां भी आगे आज चल रही खसारे में है हर शख्स असर के बाद, मगर वो खसारे में नहीं है, चाहे सूर्य ढल रहा हो, वो खसारे में नहीं है जो ईमान में साबित कदम रहे थे और जो हमारे सारे में पूरे उतरे हैं। तवासुब हक भी है, तवासुब सब्र भी है। अगर सारा दिन अल्लाह की इताअत में गुजरे और कोई काम रह भी जाए तो डिप्रेशन की जरूरत नहीं है, डिप्रेस मत हुआ कीजिए। अगर आपका कोई काम अल्लाह की इताअत की वजह से रह गया तो फिर अल्लाह के जिम्मे है कि उस खसारे को पूरा करे, सुभान की जरूरत नहीं। अच्छा, अब जो शख्स डूबते हुए सूरज को देख के खसारा महसूस कर रहा है, मगर अगर वो इल्लज़ीना आमनू की ब्रैकेट वाला इंसान है, अगर वो साहिब ईमान है, तो बस एक बात कहने जा रहा हूं, फिर उसे रद्दुश्शम्स की हदीस भी ये एहसास दिलवाएगी के चाहे बहुत से काम रह गए हैं मगर मैं खसारे से बचा हुआ हूं। भाई ये मौला का मौला के लिए जो डूबा हुआ सूरज निकला था असर से वास, तो वल असर की कसम इंसान खसारे में है मगर वो खसारे में नहीं जो अली जैसा हो, वो खसारे में इसलिए नहीं कि अगर सूरज डूब भी गया तो वक्त वापस लौट आए। तो क्या वो मंजिल मोमिन वहां तक पहुंच तो नहीं सकता, लेकिन उस पैसे से इस्तफादा जरूर कर सकता है, अली के रास्ते पर है। पर सुबह क्या दिया अल्लाह ने कि देखो अगर मेरी इताअत में रहे हो, पैगंबर की इताअत में रहे हो, दिन इताअत में गुजरा है, तो जो काम रह गए हैं रद्दुश्शम्स की जो हदीस है वो तुम्हें कयामत तक हौसला देती रहेगी कि जिस तरह अली के लिए तो सरीहन सूरज वापस आ गया था, लेकिन तुम्हारे लिए अगर तुमने भी अल्लाह की इताअत में दिन गुजारा है तो वो काम जो तुम्हारे रह गए हैं वो अल्लाह के जिम्मे है, डूबे हुए सूरज की तरह वापस तुम्हारे मफादात तुम्हारी तरफ लौटा दिए सबके लिए सूरज डूबता है, मगर कोई ऐसा कामिल हो जाए इताअत में तो फिर डूबा हुआ सूरज तमाम मफादात समेत वापस आता है। आपको चाहे सूरज लौटता हुआ नजर आ रहा है, मगर आपकी अगर इताअत में है तो मौला के सदके में आपके मफादात जरूर डूबे हुए सूरज की तरह वापस आएंगे, अगर आप उससे पहले भी इताअत में थे और बाद में भी इताअत में रहे। सलावत करो इनकी तकमील नहीं है, ना मकसद कोई और है सिवाय इसके कि हम उस आशूर को याद रखें, हम उस आशूर के इंतजार में, उस आशूर की मोहब्बत में, आशूर के हुसैन की मोहब्बत में याद रखें। क्यों बैठे
कि अगर उस आजूर से तमस्क न रहा तो हमारी मारिफत ये जानती है कि हम खसारे में हैं। अल्लाह ने वादा की कसम उठाई है तो असरे आशूरे हुसैन से तमस्क रखना पड़ेगा। कौन सा मोमिन ऐसा है कि वो मोमिन हो, मैं नहीं समझता कि कोई मोमिन हो और वो सजदे में जाए और उसे हुसैन याद ना आए। वही सजदा खसारे से बचाएगा कि इसका इस सजदे का रिश्ता असरे आशूरे हुसैन से जुड़ा हो। यह गदीर की असर से रिश्ता रहे या आशूर की असर से। मेरा मौला हुसैन वो मजलूम है कि जिसकी गुर्बत का पुरसा देने हम इन शबों में यहां आते हैं, हमारी मसूरात आती हैं, हमारे बच्चे आते हैं, हमारे जवान, हमारे ज़ईफ सब आते हैं, सब चाहते हैं कि उनकी जिंदगी के असर का, जिंदगी के असर का हुसैन की असर से रिश्ता साबित रहे। दुनिया से जाए तो असरे हुसैन की याद के आंसू की आंख में हो ताकि सैयदा शफात पे आमादा रहे। हम शहजादी कौनैन सलामुल्लाह अलैह को पुरसा देने के लिए रोड़ा शहजादी के लिए सुन लें। हुसैन का एक ऐसा रवानी ताल्लुक है ना, सैयदा से बेटा भी है, यानी हम सारे हुसैन से जुड़े हुए हैं। हमारे सजदे में हम जाए तो हुसैन याद आए, रकू में जाए तो यही घर याद आए, यही घराना याद आए, अमीरुल मोमिनीन याद आए, हुसैन याद आए। कयाम में जाए तो हुसैन का कयाम याद आए, तस्वीर पढ़े तो सैयदा की तस्वीर याद आए। तो कौन सी इबादत है जो उनके तसव्वुर से खाली है। तो अब ये हम जो जुड़े हुए हैं हुसैन से तो हमसे तो कहीं ज्यादा जुड़ा हुआ है हुसैन अपनी मादर से। वो या एक रूह है, वजूद दो है। जिस अपनी भी मैयत जनाजा बन के आए तो चूंकि हुसैन, लोग पूछेंगे कि हुसैन ने ऐसा क्यों कहा था जब हुसैन बचपन में भी इल्मे इमामत रखता है, उसे मालूम है कि दुनिया से जाने वाला कोई अमल कोई हरकत अदा नहीं कर सकता, तो हुसैन ने क्यों कहा था, पूछा था, बाबा मेरी माँ का रुतबा ज्यादा है या मरियम का? यकीनन मरियम अज़रा से कहीं बुरा है तेरी माँ, बाबा मैं ईसा से अफजल हूँ। कहा था
पारस के सर जमीन पे जब आया हुसैन ने अब्बास को उंगलियों के माबैन दिखाया था, ये न समझ के मुस्लिम लावारिस है, हम जरूर दूर हैं, लेकिन नीचे देख एक स्याह चादर में मजदूर भी पेश करना चाहता है, कहता है अपने ज्यादा नाम देगा।
शहजादे कहते हैं हम तुझे वादा करते हैं जितना इनाम तुझे मेजाज से मिलेगा उससे कई गुना ज्यादा इनाम में हम तुम्हें अपने मामू Yeah.